तो हम आपको तक ब्रेन नेगी में आपको बहुत बहुत स्वागत है। हम आपको ये बताएंगे कि इस बार एयरप्लेन मोड से आप नेट चला सकते हो। आपको दिखाएंगे, हम सिर्फ फास्ट से दिखाएंगे क्योंकि ये सच है। ये है मेरा नेट ऑन है अभी, इसमें अभी 10 MB है, सिर्फ 10 MB। आपको भी दिखाएंगे, रुको। हाँ, तब तक आपको एक नंबर डायल करना पड़ेगा। उसमें आप फ्री नेट 2-3 दिन जितना भी चलाए उस एयरप्लेन मोड को ऑन होना चाहिए। उसके बाद जब ऑफ हो गया आपके MB खत्म हो जाएगी, पूरी MB खत्म। 20 चल 5 MB भी हो जाए। स्टार है 4636 स्टार। देखो, फिर आपको फ़ोन इन्फॉर्मेशन में आना है। इनमें आपको सबकी इन्फॉर्मेशन होगी। और फिर आपको ये आपका है, ये ऑफ है नहीं, एयरप्लेन मोड ऑन होना है। फिर जो ऑन हो जाएगा इसको ऑफ करना है। इसको कट कर देना है आपको। फिर आपको जाना है कुछ कहीं पे भी जाए, यूट्यूब में जाए, फेसबुक में डाले, तो आप यूट्यूब में ही चले जाओ। मैं यूट्यूब में जाके दिखा रहा हूँ। तो एयरप्लेन मोड से कुछ ऑन होता है, आपको वो कोड लिखना पड़ेगा। वो छुपी सीक्रेट सेटिंग को आप इसी का स्पाइट डाटा जस्ट जॉब दिस। अब देखोगे देखिए। और आपको हम सारी वीडियो दिखाएंगे। फेसबुक चला के आपको इसमें भी यकीन नहीं होगा, नहीं, क्योंकि वो आपको सारी चीज़ हम गलत कभी नहीं बताते हैं, हम बताएंगे सही। अब देखो, फेसबुक लाइव चल गई, ये देखो इतनी चल रही है। विष्णु कुमार एंड तो 77 अदर लाइक किया, ये जो भी होगा। और देखिए, आप अपने कुछ भी ऐप में प्ले स्टोर में कुछ नहीं चले जाऊँ, मेरे प्ले स्टोर कहाँ ये है, मैं इसमें क्लिक करूँगा। मैं हॉस्टल में से लेकर दिखा रहा हूँ। मैं आप हॉस्टल में आप आजकल IPL चल रही, उसके रेडी गए मज़ेदार। अभी देखिए, आप भी हमको दिखाई नहीं देती क्योंकि आप हॉस्टल में देख लेना, क्योंकि मेरे पास अभी टाइम नहीं कहीं जाना है।